हेलो फ्रेंड्स, आज फिर लेकर आया हूँ लॉजिटेक वायरलेस कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग। अभी इसको फटाफट खोल के देख लेंगे। ये वाला कीबोर्ड माउस के साथ आता है। ये सिर्फ डोंगल से चलेगा। कीबोर्ड में लगाने के लिए 4 बैटरी भी दिया रखा है। बाद में इसको कैसे लगाना है मैं दिखाता हूँ। ये कॉम्पैक्ट टाइप वायरलेस कीबोर्ड है। कभी भी कहीं भी इसको आराम से लेके डोंगल से कनेक्ट करके यूज़ कर सकता है। ये वाटर रेजिस्टेंस का साथ भी आता है। अलग से इसका पीछे 2 स्टैंड दे के रखा है। इसका माउस भी बिल्कुल बढ़िया है। ये सिर्फ बैटरी सेल से चलेगा। इसमें लगा के यूज़ करना है।